श्रीकाल दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त एडी। आज मैं आपके लिए एक शो लेके आया हूं जिसका नाम है टॉट तरीके। एडी मेरा शो है, कब्जा करने की कोशिश ना करो, ठीक है? मैं लाइन याद करके आई हूं पाजल लेफी। सर श्रीकाल जी, मैं हूं पलक शर्मा। थे आज जो सारे नाल ने उन्होंने दिलजीत दोसांझ, मेंडी तक्कर, गुरनाम पुल्लर, सरगुन मेहता, यार तुसी आर्टिस्ट दा नाल होते, इन्होंने उन्हा मेकअप ना किता होवे। ओ गॉड, ए किते सेलिब्रिटी तो काट ले। No makeup look in just 5 minutes. Are you crazy, Addie? Are you serious? I'm crazy. You know me. 5 minutes. Yes. करिए फिर शुरू। Yes. पक्का। चलो जी। Challenge लेने लिए तैयार हो? Challenge accepted. चलो ठीक है। Now Addie is going to do makeup in just 5 minutes. तो देखने आ कि Addie less than 5 minutes में makeup कर पाते हैं नहीं कर पाते। Let's see. करिए शुरू। Yeah. चलो जी। ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਮੇਰੇ ਬਾਲ ਟਾਈ ਕਰ ਲਓ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਲਾਂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਵਾਂਗਾ, ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਣ ਦੇਣਾ ਆ। ਅਸੀਂ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ 5 ਮਿੰਟ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਨੇ। ਓਕੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਰੀਏ ਸ਼ੁਰੂ। ਸਟਾਰਟ ਨਾਓ। ਫੇਸ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਆਲਰੇਡੀ ਪ੍ਰੈਪ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ? ਓਕੇ, ਸੋ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਤੋਂ। ਸੋ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਆਪਣੇ ਪੈਲਟ 'ਤੇ ਲੈ ਲਿਆ ਆ। ਬਲੈਂਡਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਗਿੱਲਾ ਕਰ ਲਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਨਿਚੋੜ ਲਿਓ, ਸੋ ਦੈਨ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਵੇਸਟ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਕਰੀਏ ਜੀ ਸ਼ੁਰੂ। She's so excited. 5 ਮਿੰਟ ਵਾਲਾ ਮੇਕਅਪ ਹਾਂ। ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ ਕਰਿਓ। ਹਾਂ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਆਲਰੇਡੀ ਸੋਹਣੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ 5 ਮਿੰਟ ਐਂ ਖਾ ਲੈਣੇ ਆ ਮੇਕਅਪ ਕਰਾਉਂਦੇ ਕਰਾਉਂਦੇ। ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦਾ ਸਕਿਨ ਟੋਨ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅੱਛਾ ਆਹ ਸਕਿਨ ਟੋਨ ਬੈਸਟ ਬੈਠੂਗਾ, ਕਿ ਹਲੇ ਤੱਕ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੋ ਗਿਆ? ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ, ਇਹ ਤਾਂ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਆ, ਬਟ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਕਿਨ ਟੋਨਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸਦੀ ਟੋਨ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਟੈਸਟ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਸਕਿਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ 2 ਜਿਹੜੇ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਕਸ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਸਕਿਨ ਟੋਨ ਦਾ ਕਲਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਗਜੈਕਟ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਇਹਨੂੰ ਡੈਪ ਕਰਨਾ, ਸੋ ਦੈਨ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਬਜ਼ੋਰਬ ਹੋ ਜਾਏ ਜੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਆਪਣੀ ਸਕਿਨ 'ਤੇ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਟਾਈਮ ਹੈ ਅਤੇ ਆਹ ਟੈਕਨੀਕ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿੱਖ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਫਟਾਫਟ ਮੇਕਅਪ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜਾਣਾ ਆਫਿਸ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਾਣਾ ਕਾਲਜ, ਕਦੇ ਕਦੇ ਡੇਟ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ ਵੀ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂ? ਨੋ ਮੇਕਅਪ ਲੁੱਕ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਓਕੇਜ਼ਨਸ 'ਤੇ ਜਾਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਕੈਰੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ? ਨੋ ਮੇਕਅਪ ਲੁੱਕ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਟੇਸਟ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨੋ ਮੇਕਅਪ ਲੁੱਕ ਹੀ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮੇਕਅਪ ਪਸੰਦ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਮੈਕਸੀਮਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਜੋ ਡੇਟ ਦੇ ਟ੍ਰੈਂਡ ਹੈਗਾ ਉਹ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮੇਕਅਪ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਓਰਿਜਨਲ ਸਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਓਰਿਜਨਲ ਜਿਹੜਾ ਸਕਿਨ ਟੋਨ ਹੈਗਾ ਆ ਉਹ ਦਿਖਦਾ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਫੀਚਰਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਉਹ ਦਿਖਦੇ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਓਵਰ ਮੇਕਅਪ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੇਕਅਪ ਲਗਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਹਾਂ ਫੇਸ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੇਕਅਪ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਆ, ਸੋ ਦੈਨ ਟ੍ਰੈਂਡ ਜੋ ਹੈਗਾ ਆ ਉਹ ਘੱਟ ਮੇਕਅਪ ਦਾ ਹੀ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਲਾਸੀ ਲੱਗਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲੁੱਕਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਟਵਿਸਟ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਰਾਜ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕੀ? ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਰਾਜ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸਟ੍ਰੇਟ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਸਕਿਨ ਨੂੰ ਟੱਚ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਰਨ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਸਕਿਨ ਨੂੰ ਟੱਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਉਹ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਏ। ਓਕੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੈਕਨੀਕਸ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਿਖਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਬੈਕ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਡਾਰਕ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਫਰੰਟ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲਾਈਟ ਰੱਖਣਾ, ਯੈਸ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਬਹੁਤ ਨੈਚੁਰਲ ਜਿਹਾ ਲੱਗੂਗਾ। 5 ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਨੈਚੁਰਲ ਲੁੱਕ। ਕੀ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਕੀ ਰਹਿ ਗਿਆ? ਬਲੈਸ਼ਰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਲੈਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ, ਬਲੈਸ਼ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਫਰੈਸ਼ ਲੁੱਕ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਫੇਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਫਰੈਸ਼ ਦਿਖੇਗਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਨੋਜ਼ 'ਤੇ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਆਲ ਓਵਰ ਫੇਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟੋਨ ਹੈਗੀ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕੋ ਜਿਹੀ ਲੱਗੂਗੀ। ਓਕੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮੈਂ ਨਿਊਟਰਲ ਜਿਹਾ ਨਾਈਸ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਨਾ ਆਈ ਮੇਕਅਪ ਦੱਸਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਰਕੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਹਰ ਲੁੱਕ ਨਾਲ ਜਾ ਸਕਦਾ ਆ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਮੂਥ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਰਾਊਨ ਕਲਰ ਲਿਆ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਯੂਲ ਸੀ ਲਾਈਕ ਹਾਊ ਇਟ ਲੁੱਕਸ ਔਨ ਯੋਰ ਫੇਸ। ਕੁੜੀਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਫੇਵਰੇਟ ਹੈ ਮਸਕਾਰਾ, ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ, ਇਕੱਲਾ ਮਸਕਾਰਾ ਵੀ ਲਾ ਲੈਣਾ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ, ਓ ਹੋ ਹੋ, ਵੈਸੇ ਪਲਕ ਦੀਆਂ ਪਲਕਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਨੇ ਨਾ। ਥੈਂਕਸ ਜੀ, ਥੈਂਕ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਫੇਕ ਲੈਸ਼ਸ ਲਗਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ, ਮੈਂ ਕਦੇ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀ। ਦੈਟਸ ਨਾਈਸ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਡਰ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਫੇਕ ਆਈਲੈਸ਼ਸ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਕਿਤੇ ਮੇਰੀ ਆਈਲੈਸ਼ਸ ਆਪਣੀ ਆਈਲੈਸ਼ਸ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਣ, ਬਟ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਹ ਫਿਰ ਕਦੇ ਵੀ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। ਯੈਸ,
मैं पलकरियाँ पलकां नहीं खराब करांगा, बहुत सोहनिया रब ने लैशेज दित्तियां ने तुहानूं, बट जिन्हां नूं भी जरूरत पैंदी है तुसीं टाइम ते लगा सकदे हो। कोई नहीं, पलक दे व्याह ते जरूर लगाऊंगा। पलक ठीक है? हले बहुत साल पे ने। बहुत साल पे ने। आज मैं तुहानूं डेमो देण आया है कि तुहाडे व्याह दा मेकअप जिहड़ा है मेरे, नहीं मेरे व्याह ते एडी ही आएगा मेरा मेकअप करा। थैंक यू सो मच। एक तो मेरे को ब्राइड बुक हो गया, बाकी मैनूं नहीं पता। मैं बहुत एक न्यूट्रल जो शेड जिहड़ा हैगा थोड़े लिप्स ही यूज कर रहे हैं, जिहड़ा कि तुसीं ए लैक्मे दा हैगा आ। ये बहुत ही नैचुरल जिहा कलर आ जिहड़ा तुसीं डे टाइम दे विच यूज कर सकते हो। ये देखने थोड़ा ग्लॉसी लग रहा है, बस कुछ टाइम बाद ये मैट हो जाएगा। तो स्टे ऑन काफ़ी लंबा है, सो लाइक अराउंड 8 to 10 आवर्स तक ये तुसीं रख सकते हो। ये दा शेड नंबर 17। ओके, होप मैं पलक की ब्यूटी नु मेंटेन रखा या। सो मैं मेकअप अपने वालों ऑलमोस्ट पूरा कर चुके हैं। लेस देन 5 मिनट्स, लेस देन 5 मिनट्स। थैंक यू सो मच, आई हैव डन इट। आई डोंट नो मेकअप आर्टिस्ट इतना टाइम क्यों लाउंदे ने मेकअप करन च। तुसी लेस देन 5 मिनट्स मेरा मेकअप करता हो भी इतना सोना। आई एम इंप्रेस्ड दैट आई एम इंप्रेस्ड। थैंक यू सो मच। ओके, एंड हुन इस चीज़ का ना बदला, मैं बदला तो नहीं पर यह चीज़ का एक्सपेरिमेंट हुन मैं थोड़े फेस पर भी करूँगी। पर लास्ट तुसी जो जो मैंने सिखाया हुन मैं मतलब एज अ स्टूडेंट थोड़े ते अप्लाई भी करूँगी। डू यू रियली थिंक कि मैं मुच्छा दाढ़ी दे विच लिपस्टिक ला के घूमूंगा, लोग मैं की कहेंगे? आज साढ़े नाल सेलिब्रिटी मेकअप आर्टिस्ट एडी। हाय एडी। हेलो, हाउ आर यू? I'm good, thank you. How are you? I'm good, Eddie. अच्छा, मैंने लगा कि तुसी ना पहला शो होस्ट ही करना चाहते थे अपने करियर च, बाद च तुसी मेकअप आर्टिस्ट बन गए। देखो, बंदे दी इच्छावां तां बहुत सारियां होंदियां ने, पर जो वाहिगुरु ने तुहानूं बनाना तुसी बन ही सकदे। ओके, ठीक है। सो मैनूं मेकअप आर्टिस्ट बनाना सी, मैं मेकअप आर्टिस्ट बन गया। मैं तुहाडा मेकअप भी कर रहा सारा दिन। अज मेरा भी सोहना जिहा मेकअप एडी ने ही कीता। ओके एडी, किन्ने साल हो गए इस प्रोफेशन च तुहानूं? मैनूं ऑलमोस्ट 11 ईयर्स हो चुके ने। 11 ईयर्स, ओके। तो 11 साल तो लगे हुए हैं पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री, म्यूजिक इंडस्ट्री दे विच एज एन मेकअप आर्टिस्ट। ओके, यू नो हर एक इनसाइडर नु पता हुंदा है कि केड़ा आर्टिस्ट ना की यूज करदा है, एंड लोकां नु ना बहुत क्रेज हुंदा आ चीज जानने दे लई कि एक एक्ट्रेस दी इन्नी फ्लॉलेस स्किन किवें है, वो की यूज करदे ने। से तुहाडे तो बेटर वो चीज कोई नहीं दस सकदा। सो मैनूं पहला दसो कि सरगुण मेहता दी फ्लॉलेस स्किन दा राज की है तुहाडे अकॉर्डिंग? ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਸੀਕਰੇਟਸ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ। ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਲਵਿਨ ਸਰਗੁਣ ਮੈਮ ਦਾ ਫੋਨ ਆ ਜਾਏ ਕਿ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਸੀਕਰੇਟਸ ਲੀਕ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਐਨੀ ਹੋ, ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਬੀਂਗ ਅ ਮੇਕਅਪ ਆਰਟਿਸਟ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਕਅਪ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਆਪਣੀ ਸਕਿਨ ਨੂੰ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਹੈਲਦੀ ਰੱਖਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਫੂਡ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੈਲਦੀ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਤੁਹਾਡਾ ਲਿਕੁਇਡ ਇਨਟੇਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਜੇਕਰ ਸਰਗੁਣ ਮੈਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਉਹ ਕਦੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਜਿਮ ਮਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਮ ਸ਼ੈਡਿਊਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਦੇਖ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬੀਂਗ ਅ ਬੋਏ ਸਾਨੂੰ ਖੁਦ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦਿਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਝ ਦਾ ਮੇਕਅਪ ਕੀਤਾ ਹੈ ਗੁਰਨਾਮ ਭੁੱਲਰ, ਅਤੇ ਕੀ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਓਨਾ ਹੀ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਰੈਡੀ ਹੋਣ ਲਈ ਜਿਵੇਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕੌਨਟੋਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਬਲਸ਼ਰ ਲਾਉਣਾ ਆ, ਅਤੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦਾ ਮੇਕਅਪ ਦਾ ਕੀ ਰੂਟੀਨ ਰਹਿੰਦਾ ਜਾਂ ਕਿਵੇਂ ਹਿਸਾਬ ਰਹਿੰਦਾ? ਐਕਚੁਲੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੇਲ ਆਰਟਿਸਟ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਆ, ਮੋਸਟ ਪ੍ਰੋਬੇਬਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਸਨਲੀ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹ ਮੇਕਅਪ ਕਰਨ। ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੇਕਅਪ ਮੁੰਡਿਆਂ ਲਈ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਹੈਗਾ, ਅਤੇ ਪਰ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਲਈ ਵਨ ਟੋਨ ਸਕਿਨ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਮੇਕਅਪ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਰਦੇ ਆ। ਬਟ ਹੇਅਰ ਸਟਾਈਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਫੰਕੀ ਚਾਹੀਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਪ੍ਰੋਪਰ ਹੇਅਰ ਸਟਾਈਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੁੰਡਾ ਦਾ ਹੇਅਰ ਸਟਾਈਲ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਿਖਰ। ਓਕੇ ਓਕੇ, ਐਂਡ ਹੁਣ ਮੈਂ ਖੇਡਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰੈਪਿਡ ਫਾਇਰ ਰਾਊਂਡ। ਓਕੇ, ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਡਰਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਟੀਵੀ ਤੇ ਵੱਡੇ ਸਟਾਰਸ ਦੀਆਂ ਹੀ ਦੇਖਦਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੀ ਵਾਰੀ ਆ ਗਈ ਆ। ਓਕੇ, ਤੇ ਕਰੀਏ ਸ਼ੁਰੂ? ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਆਰ ਯੂ ਰੈਡੀ? ਬਿਲਕੁਲ ਰੈਡੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਸਰਗੁਣ ਮਹਿਤਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੈਗ 'ਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ? ਗੁੱਡ ਪਰਫਿਊਮਸ। ਗੁੱਡ ਪਰਫਿਊਮਸ, ਓਕੇ, ਕਿਹੜੇ ਬ੍ਰਾਂਡ ਦਾ? ਇਹ ਸੀਕ੍ਰੇਟ ਹੈ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ। ਇੱਕ ਬ੍ਰਾਂਡ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਰਟਿਸਟ ਤਾਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਬ੍ਰਾਂਡਸ ਦੇ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਇੱਕ ਬ੍ਰਾਂਡ ਜੋ ਯੂ ਨੋ ਅਕਸਰ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਵੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਏ? ਮੈਂ ਅਰਮਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੈਗ 'ਚ। ਅਰਮਾਨੀ, ਓ ਗੋਡ, ਓਕੇ। ਅੱਛਾ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਐਸਾ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਆਰਟਿਸਟ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਮੇਕਅਪ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ? ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਸਰਗੁਣ ਮੈਮ ਦੀ ਸਕਿਨ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਕਅਪ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਵੀ ਉਹ ਮੇਕਅਪ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮੇਕਅਪ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਲੈਸ ਦੈਨ ਲੈਸ ਹੋਵੇ। ਦੈਨ ਆਈ ਕੈਨ ਸੇ ਕਨਿਕਾ ਮਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਕਿਨ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਤਲਬ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਲੀ ਸਕਿਨ ਹੈ, ਐਂਡ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਲਾਈਕ ਯੂ ਨੋ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਵੀ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਆਪਣਾ। ਦੈਨ ਇਫ ਵਿਲ ਸੇ
युविका चौधरी. युविका चौधरी, शी इज रियली ब्यूटीफुल. मतलब बिना मेकअप तो तुसी उन्हें देखोगे देन शी इज लाइक इतनी खूबसूरती भरी हुई है. लाइक मेकअप नाल तो फिर उन्हें स्क्रीन दे लई करना ही पड़ता है. स्त्री ने केड़ा आर्टिस्ट है जिन्हों मेकअप दी सब तो ज्यादा लोड पैंदी है? जो हमेशा अमिका दे बैग च मिलदियां ने. अज मैनूं लगदा तुसीं मेरे तो सारे सीक्रेट्स आउट करवा के रहना है. मैनूं नहीं लगदा कि मैनूं दोबारा किसी आर्टिस्ट ने मेकअप लई बुलाउणा है. कि हाँ साढ़े सारे तुसी कहिंदे हुंदे लूप होल्स जिहड़े हैगे आ बाहर कढ़ दिते ने. सारियां गल्लां तुसी पब्लिक पब्लिश कर दित्तियां ने. वामिका दी ब्यूटी देख के जे देखिया जाए उन्हां दी आईज बहुत ज़्यादा सोहनियां ने. मैनूं जिन्ने भी लोग हमेशा वामिका की गल करते उन्हां दी क्यूटनेस ते उन्हां दी अखां की गल करते हैं, बट वामिका दे बैग हमेशा वाइट काजल रखते ने. जिहदे नाल उन्हां दीआं आईज जिहड़ियां हैगियां उह होर वड्डियां दिखदे. सो ब्यूटी नूं होर इनहैंस करदे ने. ठीक है, सो इस करके मैं एक चीज़ ही दस सकदा. ओके, दैट सब तो वधिया एक्सपीरियंस की रहा है तुहाडा हुण तक किसे आर्टिस्ट दे नाल? मैं शूट कीता सी गाना करण औजला भाजी दा. अच्छा, झांजरा गैरां दे वेड़े च छणका के. ते मैं ना अचानक ही पता नहीं मेरे दिमाग च उस दिन की आया, मैं लेंस पा के गया होया सीगा शूट ते, है ना, उदां ही बस फन वेच, है ना. तो असं 3 दिन तो सेम शूट कर रहे थे गाने का, है ना. भाजी ने मैं ध्यान नाल देखा, कहिंदे अखां असली है कि नकली हैं? मैं कहा भाजी असली ने. कहिंदे बहुत सोहनियां ने. भाजी ने मेरे लिए गाना गाया, अखां विच अखां ना तू पा जट दे, कल नूं कहेंगी मैनूं प्यार हो गया. ये भी हो सकता है. एंड दैन उन्होंने डायरैक्टर भाजी नूं बुलाया, कहिंदे अज तो एडी का पर डे बधा दो. कहिंदे क्यों? कहिंदे इहदी अखां बहुत सोहणियां ने. मतलब पलक ओ मूवमेंट मेरे लिए मैनूं लगदा लाइफ दा सब तो अमेजिंग. फिर पर डे किन्ना हो गया? पर डे तां नहीं वधिया, बट ओ मैनूं मूवमेंट लाइफ टाइम लई मैनूं मिल गया, ओ बहुत वधिया. ठीक है, एंड करण औजला दी सब तो बेस्ट खास चीज़ की लगदी है तुहानूं? करण औजला च ना मैं जिन्ने वड्डे ओ स्टार ने ना, मैं उहनां च कदी ओ सोशा जां उहनां दे विच ओ शो ऑफ नहीं कदी देखिया. He always pretend like a very normal person. Okay. मतलब असी 3 दिन कट्ठे सीगे, उन्होंने साडे नाल मतलब 3 दिन अज साडा इन्ना प्यार हो गया सीगा कि सानू ऐ लगदा सी असी पता नहीं किन्ने क सालां तो जानदे हाँ या किन्ने क पुराने असी काम कर रहे हाँ. वो सारे नाल बेसिकली इदा ही ने. Okay, okay. हर बंदे नाल वधिया ट्रीट कर. एडी मेकअप नू लेके आम लोग जो ने वो केड़ी ऐसियां गलतियां करदे ने जो तुसी अक्सर नोटिस करदे हो? मतलब मैं बहुत सारे लोगों को ये चीज़ एक गलती जिवें कमा करते हुए देखा आ जिहड़ी कि उन्होंने नहीं करनी चाहिए, जिन्हें करके वो अपनी रियल या नैचुरल लुक भी खराब कर लेंगे आफ्टर मेकअप. तुसी अक्सर देखा होना कि कुछ लोग सिर्फ फेस से अपना फाउंडेशन जो है वो लगा लेंगे, बट अपना नैक तो ईयर हमेशा भुल जाते हैं, जिन्हें करके वो अपनी लुक में जोड़ा है वो होर खराब कर लेंगे. उस तो अलावा उन्होंने ये सोचना चाहिए है कि हाँ उन्होंने जो अपने फेस से फाउंडेशन यूज़ कर रहे हैं या तो फिर वो नंबर ही कुछ फाउंडेशन का इदा का यूज़ कर जो उन्होंने बाकी स्किन टोन नाल जा रहा है, या फिर उन्होंने पूरा जोड़ा है वो कवर करना चाहिए ईयर एरिया एंड नैक एरिया करना चाहिए. एंड कुछ लोगों को इस चीज़ की नॉलेज नहीं आ कि मेकअप के डे एंड नाइट का डिफरेंस होंगे आ. कुछ आई शेडोज इस तरह के होंगे ने या लिप कलर्स इदा के होंगे ने जिहड़े तुसी डे टाइम च नहीं यूज़ कर सकते, नाइट टाइम च यूज़ कर सकते हो. सो उस चीज़ की तुहानू नॉलेज होनी बहुत जरूरी है कि तुसी किहड़े टाइम पर किस तरह के कलर्स जिहड़े हैगे आ, किस तरह का कलर पैलेट तुहाडा जिहड़ा वो होना चाहिए. हाँ, एग्जाम्पल के तौर पर जेकर गल की जाए तो कुछ लोग दूजियां नूं देख के डे टाइम दे विच बहुत सारा ग्लिटर लगा लेंदे ने आईज ते, ओह डे दे विच बहुत टैकी लगदा है, है ना, ओह लुक नूं थोड़ी होर ज़्यादा खराब कर देंदा या फिर थोड़ी आउटफिट नाल जा ही नहीं रहा होंदा. तुसीं हमेशा वो चीज़ करो जो थोड़ी परसनैलिटी नूं जा रही है, जो थोड़ू सूट कर रही है. सो मैनूं इदां लगदा कि ये चीज़ों का बहुत ध्यान रखना चाहिए मेकअप के मामले के, कि उहनां नूं पता होना चाहिए कि तुसीं किहड़े टाइम ते किहड़ी चीज़ यूज़ करनी है. ते जे मैं कहां कि 3 इहो जे लिप शेड्स जो हर किसी के कॉम्प्लेक्शन नाल जा सकते हैं, ओ केड़े होंगे, केड़े ब्रांड दे? ब्रांड्स देखो बहुत सारे ने. हाँ. मैनू बहुत सारे पर्सनल पसंद ने, बट जे मैं एक रीजनेबल प्राइस से कुछ ब्रांड्स की गल करा जिहड़ा हर तरह का हर लीग का बंदा जिदा हर लीग दी कुड़ियां जिहड़ियां हैगियां वो बाय कर सकदी ना, तो मेबलिन के 2-3 नंबर जिहड़े हैगे ने वो हर तरह की स्किन टोन से जिहड़े हैगे वो जांदे ने ते वो यूज़ कर सकदे ने. उहनां दे प्राइसिंग्स भी जिहड़ी हैगी वो बहुत रीजनेबल जी हैगी. ठीक है, मेबलिन का एक 64 नंबर हैगा है. ओके, 225 एक नंबर हैगा. दे आर रियली रियली गुड, आई रियली लाइक दैम. सो लाइक वो नंबर जिहड़े है तुसी वो यूज़ कर सकते हो, तुसी ट्राई करके देखो, तुसी पर्सनल भी यूज़ करके देखो, बहुत बढ़िया होगा. ठीक है, ठीक है. ते हुण असीं तुहानूं मिलाने आ साडे अज दे सेलिब्रिटी गेस्ट दे नाल जो ने नूर चाहल. ते आओ जानदे आ उहनां दे लाइफस्टाइल बारे.
Hi Noor. Hi. How are you? Good. How are you? I'm good. And I welcome you to our show Taur Tareeke. Thank you. And मैं कुछ तुम्हारी lifestyle related कुछ सवाल पूछूंगी जिस बारे तुम्हारे fans जो ने वो बहुत excited होंगे जवाब सुन के. So पहला तो मैंने दसो कि तुम्हारा daily routine की रहता है. डेली रूटीन एज एन आर्टिस्ट कदे भी फिक्स्ड नहीं होंदा ते कदे कदे असी बिल्कुल ही फ्री होंने आ कदे कदे बिल्कुल पैक्ड होंने आ देयर इज नो इन बिटवीन एंड जे कदे मैं वीडियो करे शूट करनी आ तां ओ उदां चले जांदा दिन सो देयर इज नो फिक्स्ड रूटीन ओके या अपनी फिटनेस लई तुसी की करदे हो फिटनेस लई जिन्ना असी हेल्दी खा सकदे आ उन्ना खाने आ बट पर्सनली आई एम अ ह्यूज फूडी तां आई नेवर यू नो hold back whenever I want to eat something but idda vi onu balance kar sakde ha te mostly assi ghar da khana khaiye and that's enough and tusi gym jana prefer karde ho ya nahi main kare workout prefer karde ha because mainu hunda vi main bahut introvert ha ta main bahut conscious ho jandi ha ki log kanu dekh ke so I prefer ki main kare ho and one more thing that your skin is so glowing and tusi apni skin da touch badhiya tusi apni skin da dhyan ki mein rakhde ho actually I don't know main nahi rakhdi te I really don't know. I think it's genetic. ते मैंने कभी भी स्किन ने इन प्रॉब्लम्स नहीं दितियाँ ते बट रखना चाहिए है ते मैं भी हूँ शुरू करूँगी रखना क्योंकि स्किन केयर इज रियली इन टुडे एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू यू नो टेक केयर ऑफ योर हेल्थ योर स्किन एंड अंदरों जो खुश हो आई थिंक वो चेहरे पर दिसता है सो सब तो वड्डा मंत्र तो उही है एंड जिवें तुसी वीडियोज़ आप देख रहे हो थोड़े ह्यूज फैन ऑफ योर वीडियोज इनी सोनी वीडियोज होंदिया ने तुसी अपने गले का ध्यान किवें रखते हो कि हमेशा ठीक रहे जदों मैं मेरा कुछ गाने का असाइनमेंट इवेंट हुंदा है या कुछ वीडियो रिकॉर्ड करनी है उदों मैं प्रेफर करती हूँ मैं कुछ ठंडा या कुछ उदा का ना खावा अदरवाइज मैं कोई परहेज नहीं करती बिकॉज तुसी जिन्ना सेंसिटिव बना लोगे गले नूं तुसी उन्ना ही प्रॉब्लम्स दोगा तो गला पक्का कर लो तुसी खाओ जो मर्जी खाओ एंड जस्ट टेक केयर कि जो उदों तुसी ना कुछ इदा का खाओ कि तुसी गाना होवे जदों उदों अपना गला चोक कर लैंदा क्योंकि तुसी कुछ खट्टा खाने हो तो स्वेलिंग हो जाती है तो वह सब ना करो बाकी आनंद माणो ओके एंड तुहाडी लाइफ स्टाइल विच कोई एक चीज़ जो तुसी ठीक करना चाहते हो माई स्लीप शड्यूल स्लीप शड्यूल एंड क्योंकि अद्धिया प्रॉब्लम्स मेरिया वो ही सॉल्व हो जाएंगी जिमें सवेरे छेती उठा तो रात को सौवा टाइम सर बट वो नहीं हो पाता है क्योंकि अजकल तो सारे 3-3 बजे तक यू नो बहुत सारिया चीज़ा होंगे ने माई कॉलेज इज गोइंग ऑन मेरी असाइनमेंट्स माई फाइनल्स आर गोइंग ऑन तो वो मैनेज करना औखा हो जाता है तो दिन है 24 घंटे ने तो मैं जरूर ठीक करना चाहूँगी आई एम ट्राइंग एंड फैशन सेंस की जो मैं गल कराँ बहुत बढ़िया फैशन सेंस है तुम्हारी एंड वो कौन ध्यान रखता कि अच्छा नूर आ वधिया लगता है तुम्हारे मदर या कोई होर हो लाइफ मैं पर्सनली इन्ना ज़्यादा शौक नहीं है एंड मैं मतलब सिंपल ही आई थिंक कुर्ताज आर माई गो टू आउटफिट टू एवरी थिंग एंड मेरी मम्मा बहुत नॉलेज रखते ने इन चीज़ों की जब मैं छोटी होंगी सी माई मॉम वॉज माई परसनल स्टाइलिस्ट एंड शी स्टिल इज एंड शी टेल्स मी वट लुक्स गुड ऑन मी एंड तेनों की पाना चाहिए इतने की पाना चाहिए कि झुमके पाने चाहिए आई डोंट ओन अ लॉट ऑफ थिंग्स तो अद्धे तो मेरे मम्मा के ही ऑल्टर किए हुए कुर्ते आउटफिट्स है जो मैं मम्मा ही मेरे लिए शॉप करते हैं मैंने बहुत शौक नहीं है कि मैं की लवा कि नहीं सो एवरी थिंग मम्मा इज अ मास्टर तो तुम्हें लगता है कि हम फर्स्ट फिल्म जो आ रही है थोड़ी एक तो बाद चीज़ा चेंज हो गई आई होप सो चेंज तो जिम्मे तुम कह रहे हो कि मैं इन्ना अवेयर नहीं रही या मैनू इन्ना नहीं होंगे तो हूँ वो चेंज आना शुरू होएगा कि अप टू डेट रहना है ये चीज़ करनी वो चीज़ करनी प्रॉबली तो आना भी चाहिए बट मैं जिदा मैं दस्या मैं थोड़ी इंट्रोवर्ट हाँ मेरे सैट पर भी बिल्कुल ज़्यादा बोली नहीं हाँ तो मैं ट्राई करूँगी कि मैं ज़्यादा विचरा लोगों वो ज़्यादा सीखने मिलता है सो आई विल ट्राई एंड आई विल ट्राई टू बी अपडेटेड विद एवरीथिंग ओके थैंक यू सो मच नूर फॉर कमिंग थैंक यू बहुत मज़ा आया एंड आई एम श्योर ऑडियंस टू भी बहुत मज़ा आया होगा थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर शो तौर तरीके सत श्री अकाल अपनिया फेवरेट पंजाबी फिल्मां अते शोज़ देखने लई सबसक्राइब करो पिटारा दा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल ते प्रेस करो बेल आइकन कोई भी लेटेस्ट अपडेट मिस ना करन लई